हेलो फ्रेंड्स, ये देखिए मारुति सुजुकी का अल्टो VXI। इसका हीट प्रॉब्लम है। ये देखिए कितना गर्म हो गया। ये मोबिल डाउन दिया है, मोबिल भी पूरा ये गर्म हो गया। आप लोग देखिए, अभी वो हीट का प्रॉब्लम था वो सॉल्व कर दिया है। अभी गाड़ी स्टार्ट है, देखिए कितना साउंड हो। दूसरा वीडियो देखने के लिए फॉलो कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।